नमस्कार, पत्रिका टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं निरंजन और आप देख रहे हैं सेहत के सवाल जवाब स्पेशल। हमारे साथ जो एक्सपर्ट मौजूद हैं आज उनका परिचय दे देते हैं। इस दौरान दर्शक फ़ोन करके अपने सवाल हमसे पूछ सकते हैं और काफ़ी संख्या में दर्शकों ने हमें सवाल अपने बताए भी हैं। हमारे जो आज के एक्सपर्ट हैं डॉक्टर विजय प्रकाश शर्मा सीनियर फिजिशियन हैं और वर्तमान में आप राजकीय हॉस्पिटल जवाहर नगर जयपुर के प्रभारी हैं। आपको करीब 20 वर्षों का अनुभव है। आप सांगानेर में मेडिकल ऑफिसर ट्यूबरक्लोसिस और ब्लॉक चीफ मेडिकल ऑफिसर भी रह चुके हैं। आपको स्वास्थ्य विभाग की ओर से कई बार सम्मानित किया जा चुका है। डॉक्टर साहब, इस शो में आपका स्वागत है। नमस्कार, धन्यवाद। तो जो दर्शक हैं उनके सवाल तो आते ही रहेंगे, लेकिन एक सवाल हमारे पास पहले से आया हुआ उसे देख लेते हैं। ये हमारे एक दर्शक हैं जो जानना चाहते हैं कि इन्हें ब्रोंकाइटिस की समस्या और कफ से इनका गला जाम हो जाता है, गले से घर घर की आवाज़ आती है, सांस लेने में भी इनको तकलीफ़ होती है। शुभम कुमार सिंह है, 23 वर्ष, भिलाई छत्तीसगढ़ से। ब्रोंकाइटिस एक गले का ब्रोंकस जो सांस नली है उसका जो ऊपरी भाग होता है उसको हम ब्रोंकस कहते हैं। और ब्रोंकस उस सांस नली में यदि किसी कारण से सूजन आ जाए, सूजन आने के कारण मोस्टली इन्फेक्शन होता है। वो वायरल भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है, पर सामान्यतः वायरल इन्फेक्शन जो होते हैं उसकी वजह से ब्रोंकाइटिस हो जाती है यदि वो अचानक होती है। तो यदि अचानक ना होकर के बहुत समय से बार बार हो रही है तो उसको हम कहेंगे क्रॉनिक, यानी कि वो बहुत लंबे समय है। क्रॉनिक इन्फेक्शन, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होने का जो सामान्यतः कारण है वो एक तो स्मोकिंग हो सकता है, ओबेसिटी हो सकता है, या कोई फेफड़े की ऐसी बीमारी जिससे सांस में तकलीफ हो रही है बार बार और जिसकी वजह से गले में सूजन आ जाती है। ये सारे कारण इसमें हो सकते हैं। तो इन कारणों की जांच, यदि कोई इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन की जांच निकटतम अपने स्वास्थ्य केंद्र पे या जहाँ भी अस्पताल में जाकर कराएं। और यदि स्मोकिंग का साथ साथ आजकल जो आज के परिवेश में हम देख पा रहे हैं, पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण हो गया है ब्रोंकाइटिस का, जो कि एलर्जिक ब्रोंकाइटिस करता है। पॉल्यूशन यदि बहुत ज़्यादा है एयर में तो वो भी एक एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का कारण हो सकता है। तो ये कुछ मिले जुले कारण हैं जिनकी वजह से ब्रोंकाइटिस हो सकती है। तो यदि इन्फेक्शियस है, किसी संक्रामक रोग की वजह से है, किसी बीमारी की वजह से है, बैक्टीरियल या वायरल है, तो उसका निदान करा करके किसी अस्पताल से जाँच करनी चाहिए। यदि पॉल्यूटेड एरिया है तो किसी भी तरीके से हमको इस एनवायरनमेंट में जाने का प्रयास करना चाहिए जहाँ पॉल्यूशन कम है, ओबेसिटी है, वजन बढ़ा हुआ है या कुछ इस तरीके के कारण है। इसके अलावा जो हाउस होल्ड रेमेडीज़ है उसमें बहुत बड़ा फ़ायदा रहता है। जैसे कि एक तो बहुत अधिक मात्रा में हम पानी पिएं तो उससे जो म्यूकस है वो थोड़ा डाइल्यूट हो जाएगा, लिक्विड होकर के बाहर निकल जाएगा। गुनगुना पानी पिएं, और जैसे आजकल कहते हैं कि ग्रीन टी वगैरह के जिस तरीके से पेय पदार्थ हैं वो अधिक से मात्रा में पिएं, तो धीरे धीरे ये जो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस वाला पार्ट है वो भी ट्रीट हो जाता है। ठीक है, इस दौरान हमारे पास एक दर्शक का फ़ोन भी आ रहा है, हम देख लेते हैं। हेलो। हाँ सर, नमस्कार सर। नमस्कार, पत्रिका हेलो डॉक्टर में आपका स्वागत है। आप कहाँ से बोल रहे हैं और आपका नाम क्या है? मैं सर जयपुर से बोल रहा हूँ। मुरलीपुरा मेरा नाम है। अच्छा, क्या नाम है? राम बाबू। राम बाबू जी, अच्छा आपका सवाल बताइए। जी सर, मुझे सर यानी 1.5 महीना हो गया है प्रॉब्लम। मैं आपको बताऊँ, मेरे चेहरे के नीचे सूजन आती है डॉक्टर। कब से आ रही है साहब ये? हाँ सर, मुझे 45 दिन हो गए सर। चेहरे के नीचे सूजन, आंखों के नीचे आ रही है? हाँ सर, 45 दिन हो गए। मैंने सब जांचें भी मैंने करवा ली है। आपकी उम्र क्या है साहब? मेरी सर 50 है डॉक्टर। 50 वर्ष की? आप डॉक्टर साहब बोल रहे हैं? हाँ साहब, मैं बोल रहा हूँ। हाँ। मैं डॉक्टर विजय प्रकाश शर्मा बोल रहा हूँ साहब। हाँ सर, नमस्कार शर्मा। नमस्कार साहब। मेरे 30 ग्राम प्रोस्टेट आई है अभी अच्छा, सोनोग्राफी में। 30 ग्राम प्रोस्टेट आई है? हाँ, बस ये, और बस ये है मेरे सर। मतलब आपने बॉडी के सारी जांचें करा ली हैं? हाँ सर, जांचें यानी पेशाब, क्रिएटिनिन वगैरह सब मैंने करा लिया है? लीवर वगैरह सब मैंने करवा लिया है। हार्ट का ये किसी ने कहा कि ये हार्ट की वजह से भी हो सकता है सूजन। पेपर में ही देखा था मैंने, अपने पत्रिका में ही देखा था, तो मैंने सर वो भी करवा लिया मैंने सर। यानी अच्छा। अपने आप ठीक हो जाती है, अपने आप। हाँ, एक्चुअली क्या है साहब कि वर्तमान वातावरण में हाँ, और कुछ एलर्जिक रेस्पॉन्सेज भी बॉडी के आ जाते हैं जो कि एक हाँ। सिचुएशन के लिए, कुछ समय के लिए रहते हैं, टाइम बिंग।
आजकल जैसे जयपुर में हम ये देख रहे हैं कि एक जयपुर कफ के नाम से भी आजकल एक बात चली है, जिस तरीके से दिल्ली में कफ चलता है। तो ये हो सकता है कि थोड़ा सा इस तरीके का कोई सम शॉर्ट ऑफ एलर्जिक रेस्पॉन्स बॉडी आपकी दे रही हो। आप कह रहे हैं सारी जांचें मैंने करा ली, थायराइड की भी करा ली, पूरी होल बॉडी स्कैन करा ली, प्रोस्टेट का जो वजन है वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। हाँ वो, सर, हाँ और मैंने सर पीएसए भी मैंने करवा लिया है जी। हाँ, अब पीएसए सर मेरा आया है 1.96। जी, मैंने कहा ना वो विद इन नॉर्मल लिमिट्स ही हैं, इसलिए कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ, एक एलर्जिक रेस्पॉन्स होने की वजह से बॉडी जो है ना, हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो वातावरण को रेस्पॉन्ड करते हुए और कई बार इस तरीके की रिएक्शंस देता है जिससे कि स्वेलिंग्स आ जाती हैं। इसलिए इसमें कोई घबराने की बात है। कुछ समय के आप इस तरीके से एंटी एलर्जिक्स वगैरह लेकर के करीब 15 एंटी एलर्जी में सर मैं क्या लूँ? नहीं, दवाइयों के नाम तो हम आपको यहाँ नहीं बता सकते हैं, उसके आप लिए तो निकटतम आपको किसी भी चिकित्सक से जाकर के अच्छा ठीक है, मैं एंटी एलर्जी वाली दवाई लूँ उनसे, बता दूँ सर मैं। फिजिशियन से आप मिल हाँ, सकते किसी से हैं। मिल रहे हैं। मैंने आपसे निवेदन किया है वैसे, जैसे आपने मेरे को जो पैरामीटर्स बताए, जो भी आपने रिपोर्ट्स आप बताई, उसके अनुसार अभी ठीक है सारी स्थिति। लेकिन फिर भी आप जाना चाहें तो किसी से कंसल्ट कर सकते हैं। लेकिन जो वर्तमान परिवेश में वातावरण में जो एलर्जिक रेस्पॉन्स आ रहे हैं ना, उस वजह से भी संभव है। तो कुछ समय के लिए आप कोई भी एंटी एलर्जिक लेकर के निकटतम किसी चिकित्सक से सलाह लेकर के दवाई ले सकते हैं। हाँ सर, बिल्कुल तो बिल्कुल। सर ये प्रोस्टेट के लिए मैं आयुर्वेदिक लूँ या कैसे, क्या एडवाइस है सर? सब किसी भी जहाँ पे भी आप चाहें, किसी भी चिकित्सक से निकटतम जिससे भी आप चाहें उस परिवेश में जाकर के उनसे अब संपर्क आप करके एलोपैथिक डॉक्टर से बात करेंगे तो वो आपको एलोपैथिक चिकित्सा के बारे में बताएंगे। लेकिन आप आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं, होम्योपैथिक लेना चाहते हैं, ये तो आप ही को तय करना है। लेकिन आप जिस भी पैथी के डॉक्टर को दिखाएं वो पूरी तरह से सर्टिफाइड चिकित्सक होना चाहिए। हेलो डॉक्टर में फ़ोन करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ, जो हमें भेजा है दिवाकर ने राजसमंद से। ये कह रहे हैं कि मेरा 12 वर्षीय बेटा रोजाना रात को बिस्तर गीला कर देता है और इससे उसमें हीन भावना आने लगी है, इसका क्या स्थायी समाधान हो सकता है? देखिए, करीब 3 से 5% बच्चों में ऐसी स्थिति रहती है कि वो रात को बिस्तर को गीला कर देते हैं, और बच्चों में यानी मेल चाइल्ड में ये प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है। और उसके 2 कारण हो सकते हैं, एक तो पैथोलॉजिकल कॉज हो सकता है, एक साइकोलॉजिकल हो सकता है। पैथोलॉजिकल का मतलब ये कोई यूटीआई इन्फेक्शन वगैरह हो, तो उसको रूल्ड आउट करने के लिए निकटतम अपने जहाँ भी निकटतम कोई चिकित्सालय हो, चिकित्सक से संपर्क करके जांच करा लेनी चाहिए। और जांच कराने में यदि इन्फेक्शन नहीं आता है तो साइकोलॉजिकल भी एक कॉज हो सकता है। और उसमें क्या है कि बच्चे रात को बिस्तर गीला कर देते हैं, और ये सामान्यतः 5 वर्ष तक की उम्र तक रहता है और धीरे धीरे अपने आप कम होने लग जाता है। और हमारे कॉलर इस दौरान जुड़ गए हैं, उनका सवाल देख लेते हैं। हाँ जी, नमस्कार पत्रिका हेलो डॉक्टर में आपका स्वागत है। आप कहाँ से बोल रहे हैं और आपका नाम क्या है? मैं बालीवी से बोल रहा हूँ। और आपका नाम? पिंटू राम संजय है। अच्छा, आपका सवाल बता दीजिए। तो मैं 17 वर्ष का हूँ, अभी मेरे बाल सफेद होने लग गए हैं। 17 वर्ष के हो गए हैं ये, और इनके बाल सफ़ेद होने लग गए हैं। जी। देखिए सब, बालों को जो काला रखने वाला चीज़ है वो बालों के नीचे ग्रंथि में एक मेलानिन होता है, और उसकी वजह से हम जो हमारे बाल जो है धीरे धीरे उसको इस तरीके से पोषित करता रहता है, और पोषण की वजह से हमारे वो बाल काले रहते हैं। कई बार उस ग्रंथि के अंदर कोई ब्लॉकेज आ जाता है तो मेलानिन जो है उसको पूरी तरीके से पोषित नहीं कर पाने की वजह से और जो है हमारे बाल सफ़ेद रहने लग जाते हैं। तो इसके 2 ही कारण हैं। अच्छा, कुछ आज के परिवेश में जो वातावरण है उसकी वजह से भी बच्चों के बाल सफ़ेद हो रहे हैं, और उसके कॉज अननोन है। तो ऐसे परिवेश में जो है आपको निकटतम किसी स्किन स्पेशलिस्ट से डिस्कस करके या उससे मिल करके कि साहब इसका विशेष काज क्या है। हो सकता है कि डैंड्रफ हो बाल ज़्यादा बालों में, तो कोई इन्फेक्शन हो सकता है, उस इन्फेक्शन की वजह से ब्लॉकेज आ गया हो, या और कोई भी जैसे अंडरलाइन कोई इन्फेक्शन हो सकता है स्किन में। डैंड्रफ तो मैंने कॉज बताया, तो इस तरीके के इन्फेक्शन तो वहाँ जा करके उनसे डिस्कस करके और उसको रूल्ड आउट करके उसको ट्रीट कराने का प्रयास करना चाहिए। बिल्कुल, त्वचा रोग विशेषज्ञ की आप सलाह लें, वो इसमें आपकी मदद करेंगे, और किसी ऐसे नुस्खे के चक्कर में ना पड़ें जो प्रमाणित ना हो। हेलो डॉक्टर में अभी समय हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी हमारे सवाल जवाब जारी रहेंगे। देखते रहें पत्रिका टीवी।